four experiments in total to perform, right? So this is the second one, that is first already we have done, it's of paper chromatography. Second is study of the distribution of the stomata in the upper and the lower surface of the leaf, right? This experiment, the two experiments which I have written, these are also for performing, not for just observation. Okay, spotting ke liye nahi hai, ye performing ke liye hai. To pehle main aapko iska video dikha rahi hu, how they are performing and what changes we will be committing in that. Theek hai? First you should see what the leaf they are taking, how to peel the surface, upper surface or the lower surface of the leaf. Ye sari cheeze pehle aap video se dekhenge. Then I'll be telling you about the changes which we will be producing. For the first experiment which I am going to conduct here, that is to show here through the video, and that is the study of the distribution of the stomata in the upper and the lower surface of the leaf. Okay, so just hold on, let me share this with you. Haan ji beta, theek hai, you can see this, right? Study of stomatal distribution on leaves. Stomata are minute aperture-like structures found on the epidermis of the leaves and young shoots of plants. Distribution of stomata varies in different plants between monocots and dicots, between plant species, and between the underside and top sides of the leaves of a plant. Usually, the root surface in the back of the leaf has a greater number of stomata, while the monocot leaf, they are about equal on both surfaces. In most floating plants, stomata are found only on the upper epidermis. Materials required: fresh leaf of 4 o'clock plant, saffron in solution, glycerine, distilled water, forceps, needle, blade, brush, watch glasses, glass slides, cover slits, dropper, microscope. Procedure: take 2 watch glasses and pour some distilled water into both watch glasses. Take 1 fresh leaf of the 4 o'clock plant. Tear the leaf from the 4 o'clock plant to break free. Take the peel from the upper surface of the leaf using the forceps. Put the peel into a watch glass containing water. Take another peel from the lower surface of the leaf using the forceps. Put the peel into another watch glass containing water. Using a dropper, take a few drops of saffron in solution from the bottle and put it into the 2 watch glasses. Take 2 clean glass slides and place the leaf peel on the slides on lemon using a brush. Take a blade and cut a small rectangle or square piece from each peel. Take some glycerine using a dropper and put 1 drop of glycerine on both slides. Take a cover slip and place it gently on the peel with the help of a needle. Take the glass slide and place it under the compound microscope. Observe under the microscope. Count the number of stomata in the peels of both the upper and lower epidermis of the leaf appearing in the microscopic field. बेटा हेयर फॉर द एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने एक सिंगल फोकस में, ठीक है, एक सिंगल फोकस में आपकी जो काउंटिंग है वो करनी होती है. लाइक यहाँ पे आपको एक सर्कल नजर आ रहा है, दिस इज वन फोकस बिलो द माइक्रोस्कोप्स ऑब्जेक्टिव लेंस. ठीक है, जस्ट बाय कीपिंग इट अंडर वन फोकस यू आर नॉट टू रोटेट द होल स्लाइड एंड काउंट द स्टोमेटास फॉर द होल स्लाइड.
ठीक है, एक फोकस के अंदर सिर्फ आपने काउंट करने हैं हाउ मेनी स्टोमेटाज आर देयर, देयर बी कंपैरेटिवली मोर इन द लोअर सर्फेस, ज्यादा तो नहीं आ पाएंगे लेकिन आपको हार्डली देखने में पता लगेगा दैट दे आर कंपैरेटिवली मोर, ठीक है. एंड वेन यू आर टू शो दिस स्लाइड टू द ऑब्जर्वर, क्योंकि ऑब्जर्वर को स्लाइड जरूर दिखानी होती है, उसके एग्जामिनर के नंबर होते हैं, एग्जामिनर हाउ दे आर मार्किंग योर स्लाइड, राइट. तो जब आपने शो करनी है अपने दोनों माइक्रोस्कोप्स, अपर एंड लोअर सर्फेसेस दोनों एक साथ शो करने, ठीक है. अरेंज टू माइक्रोस्कोप्स टुगेदर एंड प्लेस योर बोथ द स्लाइड्स टुगेदर, वन विद द अपर एंड वन विद द लोअर एपिडर्मिस, ठीक है, जिसकी आपने एपिडर्मल पील्स ली हैं, अपर एपिडर्मिस से या लोअर एपिडर्मिस से, तो वो दोनों टुगेदर आपने रखनी होती है स्लाइड्स, ठीक है, इकट्ठी रख के आपने शो करनी है. इवन यू कैन यूज द टेम्परेरी मार्कर्स, ठीक है, आप अपनी टेम्परेरी मार्कर लेके आएंगे फॉर योर प्रैक्टिकल पेपर, आप अपनी स्लाइड पे टेम्परेरी मार्कर में साइड पे एक तरफ लिख सकते हैं यू एंड एल, ठीक है, दैट सिग्निफाइज दिस इज फॉर द अपर एपिडर्मिस एंड दिस इज फॉर द लोअर. समटाइम्स व्हाट हैपेंस इज व्हेन यू आर शोइंग इट टू द एग्जामिनर, आप ऑब्जर्वेशन वर्ड बोल देते हो तो आपके नंबर गलत लग जाते हैं. सपोज आपने कहना था कि अपर के लिए आपने कहना था कि लेस नंबर ऑफ स्टोमेटा आर विजिबल, ठीक है, इन द स्लाइड, राइट, बट यू से हियर आर मोर एंड देयर आर लेस, तो वो उल्टा ऑब्जर्वेशन हो गया दो माइक्रोस्कोप्स का. तो जैसे ही ऑब्जर्वेशन उल्टा हुआ आपके नंबर एग्जामिनर ने काट देने ऑब्जर्वेशन, ठीक है, बिकॉज आफ्टर द एक्सपेरिमेंट देयर इज ऑलवेज एन ऑब्जर्वेशन, ठीक है, एंड योर ऑब्जर्वेशन लीड्स टू द कंक्लूजन, व्हाट यू से, ठीक है. The number of stomata is greater in the lower epidermis and fewer are present in the upper epidermis. Also, when you focus the two slides, na, आप उसी एरिया को फोकस करेंगे जहां पे आपको मोर और लेस का कंपैरिजन नजर आ रहा है. कई बार क्या होता है कि एक जगह पे ज्यादा अगर कंजेस्टेड से हमारे पास टोमेटोज नजर आ रहे हैं, विजिबल हो रहे हैं, हमने पील ऐसा लिया है या वो फोल्ड हो गया है, उसकी वजह से ऊपर नीचे हमें टोमेटोज ज्यादा नजर आ रहे हैं, तो वो हमारा ऑब्जर्वेशन फिर से गलत करेगा, ठीक है. तो दैट माइंड यू हैव टू अप्लाई, राइट, यू हैव टू से वेदर वी आर मेकिंग द करेक्ट ऑब्जर्वेशन एज पर अवर रिक्वायरमेंट और नॉट, क्योंकि ऑब्जर्वेशन यही आएगा, लोअर सर्फेस पे हमेशा ज्यादा आएंगे एज इन कंपेरिजन टू द अपर सर्फेस. ओके, प्रिकॉशंस, द कर्लिंग ऑफ द पील शुड बी अवॉइडेड, ऑलवेज यूज अ ब्रश टू ट्रांसफर द पील फ्रॉम द वॉच ग्लास टू द स्लाइड. This is very much required that if you are not basically using the brush to transfer it, then there will be definitely the folding of the peel. ठीक है, folding हो जाती है, जिसकी वजह से मैंने अभी बताया आपको, कई बार observations हमारी wrong हो जाती है, visibility गलत हो जाती है और हमारा जो content है हम लोग show नहीं करवाते हैं, observation दे नहीं पाते अपनी, ठीक है. Also यहाँ पे experiment में हम लोगों ने क्या करना है, we are not providing you with these leaves जो उन्होंने show किए हैं, द स्मॉल साइज ग्रीन लीव्स है ना, जिसको फोर्सेप से दे रहे हैं, विल बी प्रोवाइडिंग यू सर्टन लिली लीव्स और द ट्रेडिस्कैंशिया प्लांट है यहाँ पे, उसके थोड़े लीव्स हार्ड होते हैं, ठीक है, थोड़े से टफ होते हैं, एज यू ब्रेक इट इट ब्रेक्स इन टू टू विद द पील, ठीक है, जैसे ही आप इसको तोड़ोगे वो पील आपको हल्का सा उसमें विजिबल नजर आ जाता है, ठीक है. तो जब भी आप उसको तोड़ते हो और रादर आप उसको स्लाइड करोगे, ऐसे तोड़ा लीव को और स्लाइड किया आपने, तो आपको पील बड़े आसानी से मिल जाती है उसमें से, ठीक है. सो यू टर्न इट टुवर्ड्स द लोअर सर्फेस, यू गेट लोअर पील, यू टर्न इट अगेंस्ट द अपर सर्फेस, यू गेट द अपर पील, ठीक है, अपर एपिडर्मिस लोअर एपिडर्मिस, आप जिस तरफ उसको फोल्ड करोगे उसी तरफ से आपको पील मिलेगी, सिर्फ इतना सा चेंज. बाकी सेफ्रिनिन के साथ स्टेनिंग भी कर सकते हैं आप, रेड कलरेशन में मिलेगी, नहीं तो आप मिथाइलिन ब्लू के साथ भी कर सकते हैं, ब्लू कलर का स्टेन होता है, लेकिन ब्लू कलर का बहुत ज्यादा डार्क भी हो जाता है, बट अगर आप उसकी अच्छे से वॉशिंग करते हो वाटर में, जैसे इन्होंने रखा ना वॉच ग्लास में, वाटर में रखा फिर मिथाइलिन ब्लू डाला, तो वो वॉशिंग से ओवर स्टेन निकल भी जाता है. अगेन द स्लाइड एज इट इज स्टेन्ड एज ऑब्जर्वेशंस आर मेड, दैट विल बी ऑल गिविंग यू द मार्क्स फॉर योर ऑब्जर्वेशन. मैं अभी आपको सेकेंड यहीं पे पहले वीडियो दिखा देती हूँ, दैट इज फॉर द रेट ऑफ रेस्पिरेशन, जस्ट होल्ड ऑन, रेट ऑफ रेस्पिरेशन है देखना यहाँ पे. हाँ जी, लीफ का अपर एपिडर्मिस जो होता है वो डार्कली स्टेन्ड होता है और लोअर एपिडर्मिस जो होता है वो लेस स्टेन्ड होता है. नहीं नहीं उल्टा बोल दिया, लीफ तो ऐसे ही होता है, वो देखने में कलरेशन डिफरेंस पता चल जाता है ना, आप लगे पड़ के देखोगे, हाँ ऊपर से डार्क होगा नीचे से लाइटर होता है कंपेरेटिवली.
हाँ नीचे से, अगर आप इसको ऊपर की तरफ फोल्ड कर देते हो तो वो अपर एपिडर्मिस मिल जाएगी, नीचे की तरफ फोल्ड कर दोगे, नीचे से स्लाइड करोगे तो वो आपको लोअर एपिडर्मिस मिल जाएगी। ठीक है, ये आपने खुद से परफॉर्म करनी है, राइट? ओके, सो दिस इज बेटा, आई एम कंटिन्यूइंग विद दिस अगेन, अनदर एक्टिविटी दैट इज शोइंग द रेट ऑफ रेस्पिरेशन इन द जर्मिनेटिंग सीड्स। ठीक है, सो लेट अस फर्स्ट सी द वीडियो एंड देन आई डिस्क्राइब व्हाट चेंजेस वी वांट। Rate of respiration. Respiration is the process during which simple carbohydrates like glucose break down into simpler substances and liberate carbon dioxide energy. The compound used or oxidized during respiration is called the respiratory substrate. Carbohydrate, fats, and proteins are examples of respiratory substrates. The rate of respiration can be measured in terms of gas exchange, that is, consumption of oxygen or evolution of carbon dioxide. The rate of respiration in plants can be studied in moist germinating seeds that release carbon dioxide during respiration. To do the experiment, we require a test tube, a beaker containing distilled water, germinating seeds of bean, mustard and peat, a cork with a hole, a conical flask, measuring cylinder, freshly prepared potassium hydroxide solution, petroleum jelly, red, and a glass dielectric tube with two vents at right angles. Procedure. Using a spatula, place about 30 germinating bean seeds in a conical flask. Pour 4 ml of potassium hydroxide solution into a measuring cylinder. Transfer the potassium hydroxide solution from the measuring cylinder into a small test tube. Tie a cotton thread around the neck of the test tube. Suspend the test tube in the conical flask above the germinating seeds. Close the mouth of the conical flask with the cork. Insert one end of a delivery tube into the conical flask through the cork and dip the other in a beaker containing water. Observe the position of the water level in the delivery tube. This is the initial reading of the water level in the delivery tube. Use your finger to take some petroleum jelly. Apply the petroleum jelly on the cork to make the apparatus airtight. Keep the apparatus undisturbed for 2 hours. Beta, here if you see on this, particularly if we are hanging the KOH, that is a freshly prepared potassium hydroxide, agar hum hang kar rahe hain apni small test tube mein, inhone conical flask bada liya hai, to isliye test tube size bhi pura full size liya hai inhone test tube. Otherwise, if you are provided with a small conical flask, then you are not to insert this bigger test tube in that. ओके, दैट थिंग्स यू विल मैनेज योरसेल्फ्स। ओके, आपको टेस्ट ट्यूब का रिक्वायरमेंट, छोटी टेस्ट ट्यूब चाहिए, बड़ी चाहिए, अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट्स यू विल बी आस्किंग फॉर द मटेरियल्स आल्सो। ठीक है, तो आपने क्या करना है, सिंपल फ्रेशली प्रिपेयर्ड KOH सॉल्यूशन आपने इसके अंदर डाला, हैंग किया, एंड जर्मिनेटिंग सीड्स विल बी प्रोवाइडेड बाय अस। ऑलरेडी जर्मिनेशन करवा के ये लेके आए जाएंगे, बिकॉज दे आर द ओनली वंस रेस्पायरिंग। ठीक है, अगर हम इसमें रॉ सीड्स रखते हैं वो गलत ऑब्जर्वेशन, मतलब आएगी नहीं, हमारी ऑब्जर्वेशन ही नहीं आएगी। ठीक है, तो जर्मिनेटिंग सीड्स ओवरनाइट सोक करके नेक्स्ट डे लाए जाते हैं और आपको दे दिए जाएंगे प्रैक्टिकल के लिए। रेस्ट सेटअप यू विल बी क्रिएटिंग फॉर हेयर इन द वॉटर इन द बिकर। इफ यू सी, वॉटर में हम थोड़ा सा पोटेशियम परमैंगनेट जो है KMnO4 वो डाल देते हैं ताकि इसको कलरेशन मिल जाए। ठीक है, अदरवाइज आप खुद भी नोटिस कर सकते हो वॉटर के ऊपर ये ट्रांसपेरेंट जो बेंट्यूब है उसकी ऑब्जर्वेशन लेना कितना मुश्किल है। ठीक है, फाइनली यू आर लुकिंग ऑन टू द इनिशियल लेवल। ठीक है, पहले तो इनिशियल लेवल को मार्क करना, देखना कहाँ पे है। फिर से यहाँ पे आपको टेम्परेरी मार्कर्स चाहिए, आप इसके ऊपर पेंट्यूब के ऊपर अपना एक मार्क लगा सकते हो। ठीक है, देन उसके बाद उस वॉटर के लेवल के ऊपर, मतलब पानी के ऊपर, वॉटर के अंदर इंक नहीं जाए तो उसके ऊपर आपने अपना मार्कर यूज करके पेंट्यूब के ऊपर अपने मार्क लगा दिया, दैट इज अ इनिशियल लेवल, सिंगल लाइन, जस्ट अ लाइन। ठीक है,
अब इसको आपने थोड़े समय रखना है, लाइक 15 to 20 मिनट्स ऑब्जर्वेशन लेते रहो, साथ साथ में अपना शीट कंप्लीट करने का काम करना है आपने बाय द टाइम, तो ऑब्जर्वेशन लेते रहेंगे. जैसे इसका लेवल बढ़ गया, यू हैव टू नोट द टाइम एंड एज वेल एज यू हैव टू नोट द ऑब्जर्वेशन एज इट हैज इंक्रीज. यू मार्क द फाइनल लेवल ऑल्सो, ठीक है, विद द पेन ओनली. यू कैन टेक दिस सेवरल टाइम्स, दो बार तीन बार आप अपनी ऑब्जर्वेशन ले सकते हैं. उससे आप कंपैरेटिव बता पाएंगे कि कितने टाइम में कितना यहाँ पे रेस्पिरेशन हो पा रहा है, ठीक है. इन दिस पर्टिकुलर सेटअप KOH इज एक्टिंग एज एन अब्सॉर्बर ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि इसको गैस चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए. ये ऑक्सीजन लेगा कॉनिकल फ्लास्क की, ऊपर वैसलीन लगा के बंद कर दिया, बाहर से हवा जाएगी, ठीक है. कॉनिकल फ्लास्क की गैस ये लेता जा रहा है, ऑक्सीजन ये लेता जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जो रिलीज हो रही है वो सारी KOH लेते जा रहा है, एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, ठीक है. अल्टीमेटली अब उस वैक्यूम से क्या करेगा, ये जो हमने बेंट ट्यूब यहाँ इंसर्ट की है, ये दिख रही है बेंट ट्यूब कॉनिकल फ्लास्क में, यहाँ जो इंसर्ट की है उसकी एयर खींचनी शुरू करेगा. ये जो जर्मिनेटिंग सीड्स हैं, क्योंकि उनको तो ऑक्सीजन चाहिए ना रेस्पिरेशन के लिए, तो दे विल बी जस्ट पुलिंग अप द एयर फ्रॉम द बेंट ट्यूब. और जैसे ये सक्शन लगेगा बेंट ट्यूब से, ये क्या है, पानी ऊपर की तरफ राइज करेगा, एंड हेंस यू विल बी गेटिंग द वॉटर लेवल राइज अप, ठीक है. तो वो आपको फाइनल लेवल भी मार्क करना है. इफ यू आर गेटिंग दिस एक्सपेरिमेंट एज फॉर द परफॉर्मिंग इन योर एग्जाम्स, यू विल बी शोइंग एटलीस्ट वन ऑब्जर्वेशन फॉर इनिशियल एंड फाइनल, एटलीस्ट वन टू द एग्जामिनर, ठीक है. एटलीस्ट वन इनिशियल फाइनल दोनों मार्क करके आपने शो करने. और जब आप फाइनल शो करते हो ना, जब आप फाइनल शो करते हो, वहां पे फाइनल पे पानी भी उतना राइज हुआ पड़ा होना चाहिए, ठीक है. सो वी कैन टेक कलर्ड वाटर, जो चेंजेस हमने करनी है इस एक्सपेरिमेंट में, वी कैन टेक कलर्ड वाटर, एडजस्ट द साइज ऑफ द कॉनिकल फ्लास्क एंड द टेस्ट ट्यूब अलोंग विद इट, राइट. एंड द सीड्स आर नेसेसरी नॉट ऑफ दीज बीन्स और द व्हीट और द मस्टर्ड, जो भी उन्होंने बोले, दे कैन बी ऑफ एनी सीड्स, ठीक है. इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट सीड्स बोले हैं, तो डिफरेंट सीड्स के साथ भी आप ऑब्जर्वेशन ले सकते हो. मैंने जैसे डिफरेंट टाइम्स की बोली है, आप डिफरेंट सीड्स की ले सकते हो. इन द सेम टाइम 2 मिनट्स में व्हीट कितना रिस्पायर किया, मस्टर्ड कितना रिस्पायर किया, ऐसा, ठीक है. या हर 2 मिनट में कितना कितना रेस्पिरेशन हो रहा है, तो वो चीज हम बता सकते हैं. व्हाट इज द रेट ऑफ रेस्पिरेशन, हाउ क्विकली इट इज राइजिंग अप द सेम लेवल ऑफ द स्केल, ठीक है. अगर सपोजिंग पहला इसका राइज हुआ 2 मिनट्स में 3 सेंटीमीटर से, ठीक है, 2 मिनट में 3 सेंटीमीटर राइज हुआ, नेक्स्ट 2 मिनट्स में इज इट द सेम और इज इट डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग, ठीक है, डिक्रीज ही करेगा क्योंकि वो लिमिट होती रहेगी ना, कम होती जाएगी. तो ये चीज हमने यहाँ पे चेंजेस करना है, ठीक है जी. ओके, Hours. Repeat the same procedure for mustard and wheat. Observation. After 2 hours, you will see that the level of water has risen in the delivery tube at the end dipped in the beaker of water. We are not to take the observation at the end of 2 hours. Okay, we'll be taking it after 15 to 20 minutes and we'll be observing the things. ये बेंट ट्यूब है, ग्लास की होती है, कांच की बेंट ट्यूब होती है ये, हाँ ऐसे ही मिलेगी आपको, बेंट ट्यूब ही मिलती है पूरी प्रॉपर, ठीक है. इसमें इधर आपने फिक्स कर दिया ना कॉर्क के साथ कॉनिकल फ्लास्क पे, तो इधर आपको फिक्स करने की जरूरत नहीं होती, दैट कैन बी लाइक सिंपल. आप यहाँ बीकर भी रख सकते हो, टेस्ट ट्यूब भी रख सकते हो, कलर्ड वाटर रख सकते हो, प्लेन वाटर भी रख सकते हो, ठीक है. एक और ऑब्जर्वेशन होता है, जब हम KOH नहीं लगाते तो लाइम वाटर लगाते हैं, लेकिन उसमें कलर चेंज आता है वेदर दे आर रिस्पायरिंग और नॉट, ठीक है. अगर हम कॉनिकल फ्लास्क में KOH नहीं डालते और इधर टेस्ट ट्यूब या बीकर लेके लाइम वाटर डाल देते हैं, तो कलर चेंज आ जाएगा कि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड आ गया, ठीक है, और उसका रिएक्शन होगा लाइम वाटर से, टर्न्स मिल्की, है ना. तो वो जस्ट टू शो दैट द जर्मिनेटिंग सीड्स आर रिस्पायरिंग, बट टू शो द रेट ऑफ रेस्पिरेशन द सेम सेटअप वी वॉन्ट टू हैव, ओनली चेंज वी कैन डू इज दैट ऑफ द कलर, ठीक है. Note this level as the final level. Conclusion. The rise in water level at the end of the delivery tube dipped in the beaker proves that germinating seeds release carbon dioxide during respiration. In the case of mustard and bean seeds, the rise in water level is relatively lesser because these seeds use fat and proteins as respiratory substrate and release a very small amount of carbon dioxide. This is they are talking about the RQ levels, है ना? तो ये comparison भी आपको वैसे मतलब for your observations you can make it, right? Otherwise only using one type of a seed we have to perform this experiment, okay?
But in the case of wheat grains, the rise in water level is greater because they use carbohydrate as respiratory substrate. When carbohydrates are used as substrate, equal amounts of carbon dioxide and oxygen are evolved and consumed. Precautions. Ensure all connections are airtight. Use freshly prepared concentrated solution of potassium hydroxide. Anji beta, clear? Any doubt to anyone related with any of the two activities? Anji? Paper chromatography to main already karwa chuki hu aapko. First experiment in term 2 we have use that only. हाँ जी, so बेटा ये दोनों activities clear हैं. How to perform the two activities, that is the study of the distribution of the stomata on upper and the lower surfaces and study of the rate of respiration in germinating seeds. ठीक है, तो upper and lower surfaces का peel जो है मैं उसका बता रही थी. अगर आप simple एक leaf लेते हो, जैसे this is one leaf, ठीक है, you break it like this, this is the upper surface, this is the lower surface. ठीक है, अगर आप इसको इस तरफ break करते हो, ब्रेक करके ओपन कौन सा हुआ, अपर सरफेस, ठीक है, लेकिन अटैच कौन सा है, लोअर सरफेस. आप इसको स्लाइड करोगे तो आपका लोअर सरफेस का पील निकल रहा है, वो आपको नजर आ जाएगा. ठीक है, वो आपको नजर आ जाएगा. लेकिन अगर आप इसको इस तरह ऊपर को टर्न करके ऐसे रिमूव कर रहे हो, ऐसे स्लाइड करोगे, तो दैट इज वी आर गेटिंग द अपर सर्फेस पील. ठीक है, एंड द लीव्स विच वी गिव यू, दे आर वेरी इजी टू रिमूव द पील फ्रॉम दोज लीव्स. ठीक है, हार्डली यू रिक्वायर वन और टू प्रैक्टिसेस टू रिमूव द पील फ्रॉम देयर एंड यू विल बी ओके विद दैट. Okay, it's not a big deal. It is not hard to take off the peel from there. But yes, it requires a certain practice. ठीक है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बिना practice के भी हम लोग सीधे ही आ जाएंगे practical करने के लिए. ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता. ठीक है, तो from this term two experiments, we are done with the all the performing and except one, that is the urine sample testing is left now, and that you will be performing here only offline. And the spotting part we are done. And the experimental parts we are done. Okay? Any doubt, any confusion to anyone? Mammalian blood smear का एक ही slide है, वो आपको मैंने observations में दिखा दे रही हूँ. हाँ, तीन spots हैं बेटा आपके, तीन categories हैं spotting की, तीन categories, चार categories हैं आपके experimental performing की. ठीक है, तो four of experimental performing, three of your categories of your spotting, and then your practical syllabus is done. Okay? Anything else? Yes.